बने तब तो काम हुई। सरकार तो हमने मोदी की मणि अट जीत दिया मात्र की नहीं वो तो दिव्या जी अब जीत थारो अगला सहयोग हुई ना दिव्या की बन जी तो कुल मिलाकर दिव्या जी के हाथ होते हैं। नहीं दिया जी हाथ नहीं वोट दिया जी नहीं देवा। अच्छा तो भैराराम जी ठीक है। मैं बोतल ने वोट दिया। बोतल ने वोट दो। हाँ बढ़िया बाबू जी बोतल ने दो। आप दोनों से दिव्या जी से और भैराराम जी परेशान हो दोनों में परेशान। तो पिछले बार अभी जो कांग्रेस की सरकार दिव्या मदेरणा की सरकार ही वो कह रही है दावा कर रही है मैंने हर गांव गरीब को सड़कों से जोड़ा है पानी से जोड़ा है बिजली से जोड़ा है हर काम से जोड़ा ना ठीक है। 4 आदमी बैठा रहे ना दूजूड़ा बैठा रहे ना रामा सभा तो बिनु कर सके। बिल्कुल सभा करना चाहिए। आप और के जगह रामा सभा के चैन जी रामा सभा फलान जी रामा सभा दूजूड़ा में रामा सभा में बढ़िया नहीं रामा सभा हर आदमी को करना चाहिए भाई जनता का जनार्दन है। तो आपको कहने का मतलब कहीं विचार है आपको। मैम हमारे पार्टी डिगी चुनाव हल वो यूटी वोट दिया कहने का मतलब जीत ही जगह हाथों। हाँ चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो कोई हो। अच्छा राष्ट्र ओसे विधानसभा क्षेत्र ग्राम पंचायत गिंगाड़ा और हनुमान सागर आनिया राजस्व गांव है जो हनुमान सागर और लोगों की मैं जान रहा हूं मानस और लोगों का क्या मानस है किस तरह 2023 के चुनाव की रणभेरी बज चुकी है और लोगों से हम जानेंगे आपका क्या मानस है किस तरह है और इस चुनाव में किस तरह का माहौल रहेगा आपका। माहौल हमारा पार्टी के पक्ष में कोई का जवाब नहीं दे सकता हूं मैं, लेकिन माहौल दोनों पार्टियों के पक्ष में दे रहा हूं मैं। जवाब है जिस पार्टी के ज़्यादा वोट होंगे जिसका काम वही पार्टी करेगी, जिस पार्टी के वोट नहीं आएगा वो किसी का काम नहीं करेगी। और नहीं तो राजनीतिक है पार्टी दोनों के पास हमारे और नहीं कोई ऐसा कार्य है जो हम कर रहे हैं। बिल्कुल आपका कहने का मतलब है जो भी अच्छा कैंडिडेट आएगा कोई जीतेगा अपने जनता का काम करेगा उनके साथ हो। आपका क्या कहना भाई साहब क्या नाम है आपका। नाम पुखराज है। पुखराज क्या जाति में। विष्णोई। विष्णोई हाँ कहाँ हनुमान सागर की। हाँ यहीं की। अच्छा तो आपके ओशिया में किस तरह का माहौल है किस पार्टी का। भारतीय जनता पार्टी भी दावा कर रही है कि हम भी जीत रहे हैं और जो दिव्या जी मदेरणा वो कह रहे हैं हमको टिकट मिल रहा है। उधर बीजेपी का अभी कोई टिकट आया नहीं है। आपके भैराराम जी सियोड़ भी दावेदारी कर रहे हैं रामन्यास जी है शिमू सिंह खेता सर है 1-2 नाम और भी है। तो आप किन के साथ हो। देखो हम तो बीजेपी के साथ ही हैं। दिव्या जी हैं उन्होंने 1% भी हमारे यहाँ काम करवाया नहीं है अभी तक। अच्छा। वो झूठे वादा करके चले गए हैं अभी तक इधर कुछ हुआ नहीं है तो उनको वोट अब की बार नहीं जाएगा। सड़कें बनी नहीं है आपके इधर। कुछ नहीं हुआ है सड़कें हनुमान सागर में 1% भी कार्य नहीं हुआ है। पानी का क्या पीली टंकियां बनी है वो कह रही है हर गांव हर ग्राम पंचायत राजस्व गांव में टंकी बना रही पानी की। इधर हनुमान सागर में तो बनी नहीं है और जो बनी हुई है उसमें भी पानी आ नहीं रहा है। अच्छा तो फिर क्या मतलब। तो आपकी क्या राय है हनुमान सागर में जो गिंगड़ा ग्राम पंचायत का गांव है राजस्व गांव तो ये आनिया में किस तरह का काम हुआ। मेरा तो एक ही कार्य है कि मैं बीजेपी को वोट दूंगा और जनता को भी जागरूक करूंगा ओनली फॉर भैराराम जी सिहुल को वोट दे। हमारे यहाँ विकास कार्य कुछ नहीं हुआ है। पानी की टंकी खाली रोड का कार्य बिल्कुल खाली। हम जाते हैं तो बोलते हैं वोटिंग नहीं किया। हम वोट देते हैं फिर भी दिव्या मदेरणा बोल रही है हमें वोट नहीं दिया। इसी के लिए हम अब उनको वोटिंग नहीं करेंगे। आपको के साथ रहोगे या भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस सरकार बनेंगे उनके साथ रहो किस तरह रहेगा। हम भारतीय जनता पार्टी के साथ में तो भारतीय जनता पार्टी आप किन से प्रभावित होकर आप भारतीय जनता पार्टी में मोदी जी है अमित शाह है योगी जी है। हम योगी जी मोदी जी से सहमत हैं उनके साथ में रहेंगे। अच्छा वो अगर टिकट दे भाजपा तो आप किस तरह का इधर रहेगा माहौल। हमारा बहुत अच्छा माहौल रहेगा। 70% भैराराम के साथ में रहेंगे हम। तो हनुमान सागर के कितने वोट है टोटल 3200 वोट है। 3200 वोट में किस तरह रहेगा। इसमें 70% रहेंगे। 70% भैराराम जी के। भैराराम जी के ठीक रहेगा अच्छा रहेगा। अब भारतीय जनता पार्टी के कुल मिला के अच्छा माहौल रहेगा। हाँ ओशिया में बहुत बढ़िया रहेगा। बहुत तो दिव्या जी दावा कर रही है कि मैंने पूरे काम करवा दिए रोडों का हो चाहे बिजली का हो पानी का हो कहीं कोई समस्या नहीं है। क्या रहेगा दिव्या जी का। वो तो चुनाव आने के बाद भी पता चलेगा। अच्छा जनता बताएगी क्या होगा। वो तो जनता बताएगी। जो दिव्या जी वादा कर रही है वो खाली यही वादा कर रही है मैंने पुलिस नहीं जाने दी लाइट को कटने नहीं दी। हमारे यहाँ तो 24 घंटे लाइट कटी रहती है। अच्छा और वादा बहुत बड़ा करती है लेकिन काम कुछ नहीं कराती है। धरातल पर नहीं हुआ। धरातल पर नहीं हुआ। तो दिव्या जी आप ना खुश कैसे हो। दिव्या जी कह रही हम इसलिए खुश नहीं हैं क्योंकि हम किसान कौम से आते हैं। अच्छा। और हमारा यहाँ कोई कार्य नहीं हुआ है। अच्छा। इसी वजह से हम दिव्या जी से नाराज हैं। अच्छा। नहीं तो ये भी नेता अच्छी है फिर भी हमारा कार्य कुछ नहीं होता है और वादे बहुत करती है। तो क्या उनके कोई बीच में है आदमी जो बात
हो नहीं सकती है आपके क्या? हमारे यहाँ जो रोड का कार्य है या सरपंच लेवल के साथ में कार्य करते हैं, वो बीच में यहाँ से हनुमान सागर से रिपोर्ट देते हैं, उनकी वजह से हमारे गांव का कार्य नहीं हुआ है। अच्छा, बीच में लोग है जो डाइवर्ट कर रहे हैं दिव्या जी को कि आप उनके काम मत करो। हाँ, वही इसी की वजह से हमारा काम नहीं हो रहा। कुछ तो होगा, हर जनता को उनको 36 कौम को साथ लेके चलना चाहिए। अगर लेकिन हमारे यहाँ उस यहाँ गिंगाला ग्राम पंचायत क्षेत्र से बीच में काफी लोग हैं जो चमचागिरी करते हैं। अच्छा। उनकी वजह से हमारे गांव का कार्य नहीं हो रहा। अच्छा, चमचागिरी से परेशान है, हम परेशान हैं, उसी वजह से हमारा कार्य नहीं हुआ है। नेता बहुत अच्छा है पर चमचों से परेशान। हम चमचों से परेशान हैं। बिल्कुल कहने का मतलब अब आपका किस तरफ मूड रहेगा वो हमारा इस अब आने वाले सत्ता के अंदर हमारा बीजेपी की तरफ मुंड रहेगा और हम जोश के साथ में कहते हैं बेरा राम को निकालेंगे। बेरा राम जी ओसिया विधानसभा कितने वोटों से जीत रहा है? कुछ कम से कम 45 से 50 हजार वोटों से। 50,000 से। और तो भारतीय जनता पार्टी का सरकार किसकी बनेगी, बीजेपी की या कांग्रेस की? नहीं, बीजेपी की बनेगी। कितनी सीट आ रही राजस्थान में? कम से 200 विधानसभा, 200 में से 101 जीतेगी तब सरकार बनती है। अब हम वादा के साथ में कहते हैं 145 सीट तो खुली आएगी बीजेपी की। अच्छा, आपका कहना मतलब भारतीय जनता पार्टी सरकार बने। आप किस तरह हो? तो जनता को मतलब अपनी राय और अपना नेता चुनने के लिए ये वोट की ताकत दी है आपको लोकतंत्र में, तो इसका आपको अच्छा उपयोग करना है और अपने नेता, काम करने वाले नेता और सरकार कैसे बने, इस तरह अपने को साथ रहना। हाँ बिल्कुल, वो तो उस माहौल पर निर्भर करता है क्या उस टाइम। हाँ, सरकार किसकी बनेगी और लोग अपनी कोई बात सुने, सरकार में अपना नेता हो, इस तरह अपने को वोट करना है। हाँ जी, किस तरह आपका क्या मोल रहेगा? देखो वैसे मेरा निजी, मेरा खुद का वोट है वो मैं भाजपा को दूंगा, बेरा राम जी सियोड़ को। तो कहने का मतलब आप भाजपा के साथ हो तो हो गया सीधा। बिल्कुल। हाँ, तो सीधा ही बताओ ना इसमें क्या है भाई, आपका विचार है वही रहेगा सर्वोपरि। तो हाँ, बेरा राम जी से आप सहमत हो? आप काको साहब आप रो कई विचार है? मैं बेराराम जी को वोट नहीं देता। अच्छा, बेरा राम जी को आप नहीं देते? हाँ, बेराराम कहीं है, हाँ। सब जगह हड़को मामलो करके नट गया पूरा, मुंडो ही को बताओ कहीं कर सके। मतलब पंचारो कहना वो है कि बेरा राम जी नहीं, दिव्या जी नट गया। दिया जी क्यों बेरो ही नट गयो, बेरो नहीं। अच्छा, बेरो ही नट गयो कहना मतलब बेरो ही नट गयो ना थान। तो अब कौन आपको क्या विचार है साहब, कौन के पार्टी को क्या विचार है? मैं तो बेरा राम साथ में है सर। बेरा राम जी